अस्सलाम वालेकुम संगत, उम्मीद करना ठीक हो सो खैर खरीद नाल हो सो। माशाल्लाह मुल्तान मंडी ते मौजूद है और माशाल्लाह मुख्तलिफ कबूतर मौजूद हैं। चेक करे सो। उस तो बाद नवे वैरायटियां भी मौजूद हैं, ये भी चेक करे सो संगत। बहुत वीडियो बन गई है। ये तो से जो है स्पेशल। अच्छा संगत मौजूद है मुल्तान अख्तर उस्ताद कबूतर को शौक चेक करें। उस्ताद जी पक्की चेक करे सो। ये नर कबूतर है, अच्छा मादी है। क्या कीमत है? ये 500 रुपये। 500 रुपये की मादी है, ठीक है। अच्छा संगत मजीद नवी वैरायटी चेक करे सो तो शौकीन भिरामे वास्ते घेन के माशाल्लाह गोल पूछी पक्षी मौजूद है। को लक्का भी रखे हुए इनका शौक चेक करे सो। उस तो बाद इसराइली भी आते हैं, दूजा इन्होंने नाम भी है। पक्षी चेक करे सो माशाल्लाह। बड़े वैरायटी चेक करे सो संगत, ये भी माशाल्लाह बहुत सोहने पक्षी हैं। संगत वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करे सो। आज स्पेशली संगत की खातर मुल्तान आए खड़े हैं, मुल्तान कबूतर मंडी ते पक्षी चेक करे सो माशाल्लाह बड़े सोहने पक्षी हैं। उस तो बाद ये भी एक जुट मौजूद है माशाल्लाह, बहुत बड़ा जुट है। गोल पूछे लक्के कबूतर का इन्हें शौक चेक करे सो, बहुत बड़े प्यारे माशाल्लाह। मजीद भी पेयर चेक करे सो संगत माशाल्लाह, खूबसूरत जोड़े हैं ब्रीडर। उस तो बाद लक्के ना एक जुट मौजूद है। उस तो बाद लट्ठे मौजूद है। हाँ सवाई निकल जाएगा। अच्छा माशाल्लाह, आप कौन से पेयर हैं उस्ताद जी? ये फ्रिल बैक है। फिरल बैक हैं, क्या प्राइस है? इनका फाइनल 5000। 5000 है। ये नर है मादी है? ये नर है, ये मादी। अच्छा ये नर है, ये मादी भी दोस्तों को दिखाएं माशाल्लाह। बहुत ही शानदार कबूतर हैं और साइज़ में भी बहुत बड़े हैं। मुल्तान मंडी पे मौजूद हैं। 5000 कीमत है माशाल्लाह। 0307। अच्छा नंबर दो बता दें। 0307 744 744 7726। 7726। बच्चा ये पूरी मादी बनी। जिस भाई को भी ज़रूरत हो इस नंबर पे रब्ता कर लें, इंशाल्लाह मुनासिब रेट में मिल जाएंगे। सारी कितने का पेयर है? एक जोड़ा कितने का है? ऑस्ट्रेलियन 700 का मिलेगा आप। अच्छा आप यूट्यूबर हैं। बात वैसे कौन सा वो लुटीनो का भाई 3000 रुपये कोई भी है भाई, मौके में जाने में डाल नहीं तो